अस्सलाम वालेकुम, कैट फूड एसेसरीज पाकिस्तान। और अब तक जिसने रिफ्लेक्स का ग्रेन यूज़ नहीं किया है या नहीं खोल के देखा है तो उसको हम लोग दिखा दें रिफ्लेक्स का ग्रेन। ओके, ये है जी इसका ग्रेन। और अच्छा हेल्दी फैट, अच्छा न्यूट्रिशन फार्मूला है। और लूज़ में आपको मिलेगा ये तकरीबन अबाउट 1100 रुपीज़ पर केजी। और बड़ा बैग आपको और थोड़ा कंसेशन में हो जाता है।